क्या नाम है भैया आपका? विक्रांत कुमार। विक्रांत कुमार। विक्रांत जी कहाँ से हैं आप? मुड़ौना, मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट। मिर्ज़ापुर डिस्ट्रिक्ट। क्या समस्या है आपका? कंधे में दिक्कत है। कंधे में? दाहिने कि बाएं कंधे में? बाएं। बाएं कंधे में क्या दिक्कत है? इसमें थोड़ा खट खट का आवाज़ करता है। अच्छा, ये कितने समय से ऐसा हो रहा है? करीब 8-10 साल से है ये। 8-10 साल से है। तो कहीं आप गिरे हैं, कुछ इस तरह से एक्सीडेंट नहीं, वगैरह? सोए थे, सुबह उठे, मतलब उठ ही नहीं गया। हम्म। तो फिर दवा ववा किए, लेकिन आराम, हल्का फुल्का आराम मिला। फिर तो 8-10 साल से कहीं आप इलाज वगैरह करा रहे थे या फिर कैसे? कराए थे, सब एक्सरे कराए, सब कुछ देखे, नहीं समझ में आया, फिर छोड़ तो दिया। होम्योपैथिक करा रहे थे, आयुर्वेद वगैरह किस चीज़ का दवाई करा रहे थे आप? पहले अंग्रेजी दवा भी खाए, फिर एलोपैथ करा रहे थे? हाँ, फिर होम्योपैथ भी खाए। कहाँ कहाँ पे इलाज कराएं? बनारस में करवा रहे थे। बनारस में? मतलब क्या बीएचयू में है या फिर आसपास कहीं? नहीं, पहले तो कभी चौरा में गए थे, अच्छा। और फिर वहाँ भी एक्सरसाइज करवाए थे। थेरेपी कराए थे हाँ, आप? अच्छा लेकिन समझ में नहीं आया। अच्छा। 2-3 तो बताए थे तो करते थे, लेकिन उससे आराम नहीं मिला। नहीं मिला। तो वैद्य जी के बारे में कौन बताया आपको? एक मेरे घर के बगल में ही लोग बताए थे। अच्छा, तो जो बताया था उनको आराम है? हाँ, उनको आराम है। आराम है, तो उन्हीं के रेफरेंस से आप यहाँ तक आए हैं। वैद्य जी, हम जानना चाहेंगे कि ये विक्रांत जी का समस्या क्या है? सिर्फ उनका शोल्डर प्रॉब्लम, शोल्डर प्रॉब्लम है। ब्लॉक हो गया। शोल्डर ब्लॉक है। तो ये नहीं, 10 साल मतलब काफ़ी लंबा समय हो गया वैद्य जी इनका ब्लॉकेज का। तो इनका क्या चांस है, कितना % चांस है ब्लॉकेज खुलने का? और खुलने का चांस जो है अभी 3 थेरेपी के बाद ही पता चलेगा। अच्छा, 3 थेरेपी के बाद ही? ये कौन सी थेरेपी है इनकी, कितने दिन हो गया? क्या आज पहली थेरेपी? अच्छा, आज पहली थेरेपी है अभी। और आप कुछ 3 थेरेपी के बाद ही आप कुछ बता पाएंगे? ऐसे नहीं हो सकता। अच्छा अच्छा, ठीक है। तो अच्छा, इनको अगर कुछ परहेज वगैरह करना चाहें तो क्या ये इनका सावधानी है? जितने नस नाड़ी की समस्याएं हैं, सारे लोग जिनको नस की दिक्कत है, जैसे सर्वाइकल हो गया, सिलिपिक्स हो गया, शोल्डर प्रॉब्लम हो गया, गर्दन अकड़ गई है, गर्दन में दर्द है जी, डलियों में दर्द है, हाँ, ये नींबू के जितने केस हैं, इसमें खट्टी चीजें नहीं लेना चाहिए। मतलब खट्टी चीज़ें और हाँ, ठंडी चीज़ें ये दही बरकाना है। दही मट्ठा, इस सारे मरीजों के लिए आप बता रहे हैं? फुल्की चाटा, सारे मरीज जो नीरो के जितने केस हैं, जी। इनको ये सब नहीं लेना चाहिए। ये कब तक वैद्य जी, अगर हम कहेंगे ये हमेशा के? जब ये अपने आप को संतुष्ट हो जाए, जब तक ये पूरी तरह से सही नहीं हो जाए। नहीं है, हमें अब कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, तो आप वो धीरे धीरे खाना चाहिए। अच्छा वैद्य जी, हम कहते हैं जैसे कि मर्ज जितना पुराना होता जाता है उतना दिक्कत होता जाता है। जैसे विक्रांत जी ने हम बताया कि 10 साल पुराना है, तो इसमें भी अभी भी चांस है पूरी तरह से स्वस्थ हो जाने का? क्योंकि अभी ये हिस्सा जो है इनका कमर के ऊपर ही है, कमर के नीचे नहीं आया है। अच्छा अच्छा। तो तीसरी थेरेपी के बाद आप बताएंगे कुछ? तीसरी थेरेपी के बाद इनके बारे में कुछ कहा जा सकता है। जी। ये आप तो खुद ही निकलेंगे, उठेंगे तो बोलेंगे हाँ हल्का है, ये है, वो है। अच्छा, अभी ये थेरेपी करने के बाद हम इनका व्यू लेंगे, क्या है इनका, क्या क्या ये बता रहे हैं?
वैद जी आप लकड़ियों से इतना तेज इनके पीठ पे मार रहे हैं, इनको कोई दिक्कत तो नहीं होगी? कोई दिक्कत नहीं। विक्रांत जी आपको कुछ दिक्कत समझ में आ रहा था वैद जी अगर लकड़ियों से? नहीं, कोई दिक्कत नहीं, आराम था आपको? मतलब इतना तेज मारने पे भी कोई दिक्कत नहीं है शरीर में? तो ठीक हो जाएगा। 4-5 दुकान बंद की हैं तकनीक हमारे पट्टा से लंबा लंबा चलती थी। बताए कि वहाँ चंदौली में दिखा दीजिए, चिरौली में करा दी थी। बीच में आके बीच में दवा सुनकर खाए के चाहो बिल्कुल ठीक। क्योंकि अभी डिश जो है वो बंद है, तो खाए दवाई 3-4-5 महीना। हमें डॉक्टर लोग कहा कि आपको यूरिक एसिड अगर खैली बहुत लोग खेल में गल जाए हो पाए, लेकिन गलत ही नहीं। फिर होम्योपैथी किए, बोले व्यायाम करते रहो, कौन दवाई खाए, मतलब साल भर में जाके जो है तो भैया देखा योगा करो जा, सूर्य नमस्कार कुल करेला। हमें ई जब ई वाला व्यायाम करे को बोला ना, तब मैं लगन करे लिमिट करका है तो फिर कि अब हम ना ऐसे ये तो पहले ऐसे ना लेकिन नहा ना पाए, लोटा पानी से लेके डाल में योगा करता सही होगा, लेकिन ई वाला नहीं नहीं पता लगल बगल एक औरत हमारी आने वाला बहुत रहे तो बहुत चीज है। हम 7 साल पहले हमें कमर में कहीं 15 किलो वजन उठा ली, दर्द से व्यायाम करते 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 2 साल पहले सब फला वजन कम उठाया, 20-20 लीटर का पानी खाने तो गट्टे के बाद बंद कर लेंगे, उठाए फिर इतना ऊपर इसी समय हाँ हाँ होना है तो टेस्टिंग तरह पूरा नीचे उतर हम ऊपर उठा कर वजन नहीं बड़े बड़े जो है दूध उठा के बच्चा क्यों डाला अच्छा पारा कैसे पड़ेगा हाँ रिश्तेदारी कलियों को हो गया तो समझ जाते दवाई तो नहीं करेंगे और लाइट वो पाए अंग्रेजी कुछ पाए ठीक है। कभी यह चांस मिला नहीं था पहलवा ना एक देहात साइड में वहाँ चमरही रामपुर गाँव लगवा और नहीं अगल बगल है ना, तो वो ये तो पैर करना ऐसे देहाती तो वो ऐसे बैठा तो नहीं दिखावा रहा जगह तो थोड़ा दिन के बाद काट गुजर तब से मन की समस्या आएगा नहीं तो वो मन के ना होने वाला चीज आएगी सब पूरा परिवार में देखते बताया था चल अरे वो तलाक में बैठे वहाँ दलहाट में हाँ तब आराम होगा चल जाएगा दलहाट
एक बार में पता लगा कि बेचारा अचानक मर गया आदमी। ये जो हमें यहाँ आगे ना बगल में ना नस उभर जाता था जैसे, तो फिर से मनवा के सही करा देंगे, फिर बढ़ाया जाता था। इससे कौन चीज ठोकी